नंबर 1, खांसी जुकाम से तुरंत छुटकारा पाने के लिए शहद में थोड़ी किशमिश मिला लें और फिर इसका सेवन करने से खांसी जुकाम जड़ से खत्म हो जाती है। नंबर 2, खून साफ करने और चर्म रोगों से बचाने में गोभी बेहद फायदेमंद होती है। नंबर 3, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में कभी भी स्पाइसी या बहुत मसालेदार चीजें नहीं खानी चाहिए। इससे पूरे दिन पेट में एसिडिटी रहती है और यह अल्सर का कारण बन सकता है। नंबर 4, शिमला मिर्च कैंसर से बचाव के लिए बहुत फायदेमंद है। ये कैंसर सेल्स को विकसित नहीं होने देती है और ये विटामिन सी से भरपूर होने के कारण इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी बहुत ही भरपूर मात्रा में होता है।